थाना क्षेत्र के गांव लसूडिया ठौर में एक 14 वर्षीय बच्चे की पटाखे से मौत। प्रारंभिक तौर पर जानकारी है कि पटाखा फोड़ते समय हुआ हादसा। बच्चे को गंभीर अवस्था में जिला अस्पताल मंदसौर लाया गया। डॉक्टर के जांच कर बताया कि इसकी मौत हो चुकी है, जिसके बाद मृतक बालक का शव परिजनों को सौंप दिया गया। सर, एक बच्चे की मौत का मामला है, क्या है घटना? जैसा कि हमें मृतक के परिजनों ने बताया है कि कोई दीपक करके 14-15 साल का लड़का है और पटाखे फोड़ रहा होगा। शायद किसी पटाखे के ऊपर उसने कोई बर्तन रखा और बर्तन पटाखे के साथ में फूटा और शायद वही उसको जाके सीने पे लगा है। इसी कारण से उसकी मौत हुई है। जब वो यहाँ लाया गया तब वो मृत अवस्था में था। क्या अवस्था में आया सर? यहाँ पे किस तरीके से चोट लगी उसको पटाखे से? उसको देखने पे पता पड़ा कि सीने पे चोट लगी हुई है। काफी सारे निशान हैं उसके, है ना, जैसे किसी तेज धार से निशान होते हैं, उस तरह के निशान उसके सीने पे लग रहे हैं। और अभी जब पीएम करेंगे तो उसके बाद में हम और क्लियर कर पाएंगे कि क्या हुआ है, क्यों हुआ है। क्या लगता है इतने हाईटेक पटाखे आते हैं क्या सर? इस तरीके से हादसा हुआ है जो बच्चे की मौत? खैर ये तो मैं नहीं कह सकता इतने हाईटेक के पटाखे आते कि नहीं आते। अगर है तो उसके कारण है तो सब पीएम करने के बाद पता पड़ेगा। पटाखे के ऊपर बर्तन रखा? हाँ जी, ऐसा मृतक के परिजनों ने बताया कि बर्तन रखा था, कि पटाखे के ऊपर उसने बर्तन कोई रखा होता है और वो फूटा और उसके बाद में उसको लगा और उससे उसकी ये हालत हुई है। 14 या 15 वर्ष का बता रहे हैं वो लोग। डॉक्टर अर्पित पोरवाल।